इस पंजाबी ट्रक ड्राइवर के सिर्फ एक यूटर्न की वजह से इसको 45 साल की जेल हो गई। ये है मिस्टर हरजिंदर सिंह, जो कि पंजाब के रहने वाले हैं और अभी ये अमेरिका गए हुए थे, जहाँ पर ये ट्रक चलाने का काम करते थे। तो डेली की तरह ये अपनी ट्रक लेकर रोड से जा रहे थे और ट्रक चलाते समय ये जैसे ही यूटर्न लेते हैं वैसे ही पीछे से एक कार इनकी ट्रक में आकर टकरा जाती है और उस कार में बैठे तीनों लोगों की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से अमेरिका की गवर्नमेंट इन्हें 45 साल की सजा सुना देती है। अमेरिका की गवर्नमेंट ने इन्हें सजा देने का डिसीजन सही लिया या गलत, ये आप नीचे कमेंट में जरूर बताना।